पहला, दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा मुंह में डालकर चूसने से खांसी कम हो जाती है और बैठा हुआ गला खुल जाता है। दूसरा, रोज़ सुबह खाली पेट सोयाबीन के इस्तेमाल से लीवर मजबूत हो जाता है। तीसरा, रोटी को डायरेक्ट गैस पर सेक कर नहीं खाना चाहिए, इससे बदहजमी और गैस बनता है। चौथा, चाय में थोड़ा काली मिर्च और सौंफ डालकर पीने से थायराइड की परेशानी ख़त्म हो जाती है।